फ्रेंड्स, ये है गाड़ी BS6 रॉयल एनफील्ड की स्टैंडर्ड। इसमें इंस्टॉल करने वाले हैं आज हम ओल्ड मॉडल का सी बैंड पाइप, जो कि जेनवन है हमारा रॉयल एनफील्ड का। और इसी तरीके से ये है हमारा ओल्ड मॉडल का शॉर्ट बोतल सलेंसर। इसे भी फिटिंग करते हैं, उसके बाद आपको साउंड सुनाते हैं किस तरीके का आने वाला है फ्रेंड्स। फाइनली फ्रेंड्स, हमारी गाड़ी में बैंड पाइप इंस्टॉल हो चुका है। आप देख सकते हैं ये सेंसर जो BS6 में लगा होता है वो हमने लगा दिया है, और जो ओल्ड वाला है ये यहाँ पे हमारा फिटिंग हो चुका है। और कुछ इसी तरीके से हमारा सलेंसर भी हमने गाड़ी में फिटिंग कर दिया है फ्रेंड्स। बाकी गाड़ी को करते हैं स्टार्ट और आपको साउंड सुनाते हैं किस तरीके का आने वाला है गाड़ी में। गाड़ी की चाबी हमने ऑन कर दी है, गाड़ी करते हैं स्टार्ट। अभी आप साउंड सुन सकते हैं। कहीं से भी कोई लीकेज नहीं है सलेंसर में। बाकी इसकी फुल डिटेल वीडियो आपको जो देखने को मिलेगी हमारे YouTube चैनल बुलेट मास्टर पर। बाकी फिर मिलते हैं दोस्तों आपसे फिर एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों।